क्या हो गया भाई तेरे को? क्या हो गया तेरे को? पिछले 3 महीने से जुकाम है। तो जुकाम है तो इंसान का बच्चा बन जाओ ना, टिश्यू पेपर लेके जाओ, साइड पे करो। मेरे पे साफ कर रही है, क्या कर दिया आपने? ये देखो आप पे साफ हुआ। ये क्या? ये देखो क्या कर दिया यार मेरी आंखें बंद हो गई थी। तो आंखें बनी, चश्मे निकालो ना। मेरे भाई सॉरी यार। सीधा जाओ, इतना बड़ा सा रास्ता है। ओ भाई क्या हो गया तेरे को? क्या तुम्हारा तबीयत सही है? क्या हो गया? तबीयत सही है? हुआ क्या? तो अब जा क्यों नहीं रहे? मुझे मेरे जुकाम के साथ, मेरी तन्हाई के साथ रहने दो। मेरे भी क्यों साफ कर रहे हो? तो तुम सामने खड़े हो, किस में साफ करूं? तो सीधा जाओ ना, इतना बड़ा। अपने कपड़ों में तो करूंगा नहीं, तुम्हारे कपड़ों भी करूंगा। पेपर लेके आया करो। टिश्यू पेपर नहीं है, महंगा है। महंगाई मुल्क में महंगाई है। जब आपको पता है कि मेरे 5 मुल्क में है महंगाई, इतने टिश्यू पेपर कहाँ से लेके घूमूं? मैं दिलाऊं आपके लिए? आ जाऊं, दिलाओ। चलो 5 रुपए का टिश्यू पेपर है लेके। अभी इतना गर्मी में अच्छा क्या वो पागल नहीं, मजाक कर रहा हूँ। क्या ठीक नहीं बात।